एलर्जी खांसी किसे कहते हैं? तो देखिए, एलर्जी से संबंधित खांसी में आमतौर पर बलगम नहीं निकलती है। एलर्जी की वजह से अगर आपको खांसी हो रही है तो उसमें कफ वगैरह इतना नहीं निकलता है। सूखी खांसी को कभी कभी अनुत्पादक खांसी भी कहा जाता है। सूखी खांसी को कभी कभी अनुत्पादक खांसी भी कहा जाता है। अगर आपकी खांसी सीजनल एलर्जी के कारण होती है, सीजनल एलर्जी का मतलब है कि मौसम के समय अगर एलर्जी, जैसे मौसम चेंज वगैरह हो रहा है, उस समय एलर्जी हो गया है तो उसके कारण हो रहा है तो उसे हम हे फीवर या सीजनल एलर्जिक राइनाइटिस कहते हैं। ओके, जैसे खांसी आपको साल के कुछ खास समय में, जैसे ठंडी जा रही है और गर्मी आ रही है, वो सीजन हो गया, तो ऐसे सीजन में अगर ज़्यादा खांसी आपको होती है तो आपका यह सीजनल एलर्जिक राइनाइटिस कहाएगा और इसी चक्कर में, इसी के वजह से आपको खांसी होती है।